बारिश के सीज़न में प्लांट्स बहुत जल्दी रीग्रो कर जाते हैं, इसलिए प्रूनिंग के लिए भी ये एक अच्छा मौसम माना जाता है। प्रूनिंग करने के लिए सबसे पहले हम प्रूनिंग टूल को बहुत अच्छे से सैनिटाइज करेंगे, क्योंकि वो इन्फेक्टेड भी हो सकता है। उसके बाद फिर हम जिस प्लांट को जैसे चाहें अच्छे से काट सकते हैं और उनके कटिंग्स को रीग्रो भी कर सकते हैं। बारिश के सीज़न में प्लांट्स में कीड़े भी बहुत जल्दी लग जाते हैं। कीड़ों से दूर रखने के लिए पौधों में हम किसी भी इंसेक्टिसाइड या फिर नीम के तेल का छिड़काव कर सकते हैं। किसी भी इंसेक्टिसाइड में दिए गए गाइडलाइंस के हिसाब से उसमें पानी ऐड करेंगे और अच्छे से शेक करने के बाद एक एक करके सारे प्लांट्स में हम स्प्रे करेंगे। ध्यान रखना चाहिए कि स्प्रे करने के टाइम पे हाथ में या बॉडी के किसी भी पार्ट में वो इंसेक्टिसाइड पड़ सकता है, इसलिए स्प्रे करने के बाद अच्छे से नहाना चाहिए और स्प्रे उसी टाइम करें जब धूप खिली हुई हो।